हेलो दोस्तों, भाई शिमला में आया हूँ इस टाइम। शिमला और यहाँ बर्फ पड़ रही है, बहुत बर्फ पड़ रही है भाई, बहुत। भाई मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। आपको दिखाता हूँ, यहाँ बर्फ पड़ रही है बहुत। ये देखो, ये देखो, ये बहुत बर्फ पड़ रही है यहाँ पे। इसी वीडियो में बोला था मैंने कल बर्फ पड़ेगी, तो आज बर्फ पड़ रही है। मेरी बाण मन जानते भी प्यारी से, देखो बर्फ पड़ रही है। हाइटों पे बर्फ ज्यादा, हाइटों पे। मेरी चाल लागिए जैसे सबकी वैसे फिक्र तने मेरी। ये बारिश नहीं हो रही, इसे बारिश में समझना। ये बर्फ पड़ रही है, बर्फ। बने रहिए मेरे YouTube चैनल के साथ, आपको दिखाएंगे शानदार शानदार चीज अगली वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक देखना प्लीज। ये देखो, ये बर्फ पड़ रही है, बर्फ। यहाँ बर्फ जमा नहीं हो रही, जमा होगी शाम को, रात को जमा होगी। अभी दिन में हवा चल रही है ना, तो जमा नहीं हो रही। ये देखो, इधर दिखाता हूँ मैं, इधर ये देखो, ये देखो। ये भी बर्फ ही लग गई, देखो मेरे भी। ठंड बहुत हो रही है भाई यहाँ, ठंड। शिमला आना तो जर्सी उर्सी पहन के आना, बड़ी जैकेट लेके। मैं शिमला से आगे रोडू, शिमला से 100 किलोमीटर आगे।